अनथक मेहनत करने के बावजूद से ये रिक्शा स्टार्ट नहीं हो रहा है। ये देखिए किक नंबर 1 लग गया है, किक नंबर 2 लग गया है, नहीं हुआ है, किक नंबर 3 लग गया, नहीं हुआ है, और ये अभी किक नंबर 4 की तैयारी, वो भी लग गई, नहीं हुआ है। अब 5 किक के लग गई हैं, फिर भी नहीं हुआ है। साथ वाला बंदा कह रहा है कि यार ये आपसे क्यों नहीं स्टार्ट हो रहा है। और ये बाबा जो है ये भी ड्राइवर है, किक 6 लग गई है, नहीं हुआ है, 7 पे भी नहीं हुआ है। और अब वो वर्दी वाला भाई इसकी हेल्प करेगा, तो इस तरह ही धक्का लगा के ये पीछे जाएंगे और फिर पीछे जाकर तब ये स्टार्ट हो जाता है। वीडियो आपको कैसी लगी, व्लॉग आपको कैसा लगा, वीडियो सब्सक्राइब ज़रूर करना, कमेंट करना। आपने भी ऐसी थकी हुई टूटी हुई गाड़ी रखी हुई है जो धक्का स्टार्ट है, तो ये वीडियो में आपने ज़रूर बताना है। आप देख रहे हैं अब्दुल जलील व्लॉग, थैंक यू सो मच। ये रहा धक्का और जा रही है पीछे। गुड बाय।